ये लड़का जैसे ही नारियल को तोड़ता है तभी नारियल के अंदर से बहुत सारे सोने के सिक्के निकलते हैं। तभी ये सोचता है इतने सारे सोने के सिक्के को छुपा लेता हूँ, कहीं दुकानदार को पता ना चल जाए। तभी दुकानदार पूछता, हाँ भाई नारियल में पानी है या नहीं? लड़का कहता है, भाई इसके अंदर तो बहुत अच्छा पानी है, मुझे तो यही नारियल चाहिए। तो दुकानदार कहता है, ऐसा नारियल आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो लड़का कहता है, मुझे यही नारियल चाहिए, आप मुझे थैली दे दो। फिर ये नारियल को थैली में डालकर पैसा देकर यहाँ से चला जाता है और यहाँ आकर कहता है, अरे यार आज तो मेरी किस्मत बदल गई, एक नारियल चेक करने के चक्कर में सोने के सिक्के मिल गए। ऐसा करता हूँ इन सोने के सिक्कों को बेचकर पूरा रेडी को ही खरीद लेता हूँ। तभी पीछे ये हरामी लड़का सारी बात को सुन लेता है और कहता है, इससे पहले मैं जाकर पूरा रेडी को खरीद लेता हूँ। और दुकानदार के पास आकर कहता, भाई एक नारियल कितने रुपए का पड़ेगा? तो ये दुकानदार कहता है, भाई एक नारियल 500 का है। तो ये लड़का कहता है, ऐसा करो आप पूरी रेडी मुझे दे दो। फिर पैसे देता है और लेकर चला जाता है। लेकिन अब जो हुआ उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर ये नारियल तोड़ता है तो उसमें से कुछ नहीं निकलता, दरअसल दोनों मिले होते हैं और इसे लूट लेते हैं।